हेलो फ्रेंड्स, आज हम नई वीडियो के साथ नई प्रॉब्लम और उसके सलूशन के साथ ये कैनन का इमेज क्लास LBP122DW प्रिंटर है। इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसमें जो साउंड आ रही है ये क्यों आ रही है देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स इसको देखते हैं, खोलते हैं ये क्यों आवाज़ आ रही है, फिर मैं आपको इसको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा और इसको ठीक करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलो चेक करते हैं इसको। बैक साइड से हमने पहले इसको यहाँ से दोनों तरफ से निकाल लेना है। यहाँ से ये होते हैं, इसको हल्का सा अंदर दबाओगे पेचकस से तो ये बाहर आ जाएगा। फिर हमने आगे से एक यहाँ से पेच खोलना है, एक यहाँ से, एक ये लगा है और एक ये लगा है। हमने इस साइड वाला ढक्कन खोलना है पहले। यहाँ से पेचकस डलेगा, फिर यहाँ से डलेगा। ये एरो बना होता है, ये रहा एरो, ये बाहर आ जाएगा। फिर ये वाली तार बाहर निकालनी है। ये फ्रंट की एलईडी की है। उसके बाद प्रिंटर को लिटाकर यहाँ से इसको ऊपर उठाना है। एक ये रहा, इसको ध्यान से ऊपर उठाना है। फिर यहाँ पे एक लॉक होता है, ये वाला यहाँ पे फंसा होता है, और दूसरा यहाँ पे। इसको निकालना है बाहर, ध्यान से निकालना है। केबल भी निकालनी है इसकी। हमारा फ्रंट निकल गया। अब इस तरफ का ढक्कन निकालेंगे। ये देखिए सबके एरो बने होते हैं कि कहाँ कहाँ से खोलना है। एक ये एरो यहाँ बना हुआ है। फिर नीचे से यहाँ पे पेच डाल के ये बाहर आ जाएगा बिना लॉक खोले। ये हमारा ढक्कन बाहर आ चुका है। अब नेक्स्ट स्टेप करते हैं। बैक साइड से यहाँ पे लॉक होता है, इसको हल्का सा ऊपर उठाएंगे। दूसरा लॉक ये वाला यहाँ पे फंसा होता है, इसको ऊपर उठाएंगे, ये खुल जाएगा। फिर मैं आगे से फ्रंट से दिखाता हूँ। तो ध्यान से इसको उठा लेना है। ये हमारा ऊपर से खुल चुका है। तो अब देखते हैं, चेक करते हैं इसको कि आवाज़ कहाँ से आ रही है। ये फ्यूज़र की तार निकालनी है, जहाँ जहाँ से घूमेगी। एक ये केबल यहाँ पे लगी होती है, इसको निकालना है। फिर इसके स्क्रू खोलेंगे, 1 2 और ये 3, ये 4। इसको खोलते हैं, फिर मैं दिखाता हूँ। फ्यूज़र को बाहर निकालने से पहले ये गेयर निकालना है। ये पेचकस से आप इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। फिर हमारा फ्यूज़र बाहर आएगा। मैं आपको दिखाता हूँ। एक ये तार भी निकालनी है। फ्रेंड्स, एक पेच यहाँ पे लगा होता है, इसको भी खोलना है। फिर ये कार्ड लगा होता है यहाँ पे, जो फ्यूज़र को बाहर नहीं आने दे रहा, ये भी खोल लेना है हमने। फिर इसको ध्यान से निकालेंगे, दिखाता हूँ आपको निकाल कर। ये भी पूरा खोलना ही पड़ेगा फ्रेंड्स। हमने ये कार्ड निकाल लिया,
एक स्क्रू यहाँ से खोला है, एक यहाँ से खोला है, इसको भी पूरा बाहर निकालना पड़ेगा, तभी हमारा फ्यूज़र निकलेगा। इसमें मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे भी एक पेच है, इसको थोड़ा सा आगे करके फिर इसको फ्यूज़र को बाहर आ जाएगा, क्योंकि ये यहाँ पे जब हम निकालते हैं इसको यहाँ पे लगता है। इसको थोड़ा सा पीछे करोगे, ये हमारा फ्यूज़र बाहर आ जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा फ्यूज़र बाहर आ चुका है। इसको हमको पूरा ही खोलना पड़ा। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको करते हैं ओके। फ्रेंड्स, ये मैंने फ्यूज़र निकाल लिया है इसका। मैं आपको दिखाता हूँ कि आवाज़ क्यों आ रही है। इसको खोलते हैं, इस तरफ से खोलना है। आराम से इसकी स्लीव निकालनी है। ये देखिए बिल्कुल ड्राई हो चुका है, इसमें लुब्रिक नहीं है जो इसका पेस्ट लगती है। हम इसमें ये पेस्ट लगाएंगे। ये देखिए बिल्कुल ड्राई हो चुका है, जिसके कारण ये इसमें आवाज़ आ रही थी जो आती है ना, नॉइस पोल्यूशन। ये देखिए मैंने निकाला, ये बिल्कुल ड्राई हो चुका है, जिसके कारण हमारी जो स्लीव आवाज़ करती है, जो नॉइस आ रही है। ठीक है फ्रेंड्स, इसको मैं साफ़ करके फिर ये क्रीम लगा के इसमें ये जो इसकी प्रॉपर आती है, फिर इसको मैं पैक करके फिर आपको इसकी साउंड सुनाऊंगा। ये मैंने इसके ऊपर ये लगा दिया। ये बिल्कुल ड्राई था, जिसके कारण ये आवाज़ आ रही थी। अब इसके ऊपर स्लीव चढ़ा के इसको पैक करके फिर मैं आपको दिखाऊंगा। चलिए फ्रेंड्स, मेरे को दिखाता हूँ आपको। इसकी आवाज़ देखिए बिल्कुल बंद हो चुकी है। ये देखिए बिल्कुल आवाज़ बंद हो चुकी है। मैं आपको एक इसका प्रिंट निकाल के दिखाता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, इसकी आवाज़ बिल्कुल बंद हो चुकी है। थैंक्स फॉर वाचिंग, लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।